हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास ये जेब्रोनिक का होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है कि नो साउंड की प्रॉब्लम है। अब नो साउंड में क्या होता है, ज्यादातर सब सप्लाई चेक करते हैं, फ्यूज चेक करते हैं इस वाले मॉडल में, जबकि इसमें फ्यूज वगैरह भी ठीक है, सप्लाई भी ठीक है, प्लस वोल्टेज माइनस वोल्टेज 9 वोल्ट प्लस वोल्ट ये भी इसके लिए भी सही बन रही है। मतलब सारी वोल्टेज जो जो जहाँ बननी चाहिए ना वो सारी सही बननी है, लेकिन फिर भी इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, कस्टमर ने कार तक भी ये चेंज करके देख लिया है। मतलब मेरे लिए तो कस्टमर है, वैसे दुकानदार भैया हैं, अच्छे हैं। तो दोस्तों उन्होंने मतलब पूरी प्रैक्टिस कोशिश करी ठीक करने की, जब नहीं हुआ तो वो लेके आए हैं मेरे पास। मैंने देखा इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। अब मैं इसके खोलूंगा जब आपको बताऊंगा। मैंने इसको देख लिया कि भाई इसमें यहाँ पे आवाज नहीं आ रही। अब कार्ड वार्ड तो मुझे देखने में भी ठीक लग रहा था, मैंने साउंड चेक कर लिया बिना खोले ही कि कैसे चेक कर सकते हैं, आपको वो भी दिखाऊंगा। सबसे पहले कैमरामैन को मैं कैमरा दे देता हूँ यहाँ पे। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स मैं इसको सेट को ऑन करता हूँ। देखो मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। सबसे पहले किसी भी हम सेट को अगर ऑन करते हैं ना, अगर हमें ये जानना है उसकी पावर सप्लाई के अंदर दिक्कत है या नहीं है, तो यह बोर्ड ठीक है नहीं है, तो उसके लिए क्या करना होता है, सबसे पहले हम इसे ऑन करते हैं। ऑन है। अब देखो यहाँ स्पीकर पे ध्यान देना आप। जैसे मैं यहाँ से ऑन करूंगा, ये देखो, ये देखो, ये देखो, मतलब स्पीकर ने एक टिक जैसी साउंड बताया, बोला कि उससे हाँ भाई ऑन है। ये देखो, मैं जितनी बार भी ऑन ऑफ कर रहा हूँ, यानी कि जो ये वो है ना सिस्टम, ऑन ऑफ हो रहा है, टिक टिक बोल रहा है ठीक ठाक। ठीक है, तो चलिए आपको दोस्तों आपको फॉल्ट दिखाता हूँ। पहले मैं सेट को ऑन किया, स्टैंड बाय से रिलीज किया। स्टैंड बाय से रिलीज करने के बाद यहाँ पे ऑन कर लेते हैं। ये क्योंकि ऑन करने में ये दिक्कत दिखाता है इनपुट पे कभी कभार। ये देखो एफएम पे आ गए। एफएम पे आने के बाद जो भी ये जहां भी सेट है ना 884 पे, यहाँ पे ये साउंड आना चाहिए था। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखो मेन वॉल्यूम भी हमने बढ़ा ली। ठीक है, कुछ नहीं हो रहा। अब चलो हम एक बार इसे ब्लूटूथ से भी कनेक्ट करके देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे ब्लूटूथ पे आ गया। ठीक है, ब्लूटूथ ये देख सकते हैं आ गया। ठीक है, अब मैं इसको दोस्तों कनेक्ट भी कर लूंगा, लेकिन फिर भी इसमें अंदर साउंड नहीं आता है। ठीक है, तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे आपको दिखाते हैं। अब देखो मैं इसके लिए इसे सिंपल सा कनेक्ट करता हूँ। ठीक है, अभी फॉल्ट पहले आप दोस्तों समझा करो, सीधा रिपेयर पे मतलब खोला करो, मतलब किसी चीज को। ये देखो इसके अंदर वो साउंड भी आ रहा है। देखो जैसे मैं फोन इसके आसपास ले जा रहा हूँ तो टी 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 की आवाज भी जा रही है। इसका मतलब क्या है कि जो इसका साउंड सिस्टम प्लेट है वो ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम कहीं हो रही है, जो कि इसका साउंड जो बिल्कुल म्यूट है। तो जेब्रोनिक पाया, हमने इसको पेयर किया, कनेक्ट किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं, अब देखिए कनेक्ट हो रहा है ये। अभी पेयर हो जाए, जैसे यहाँ पेयर होगा ये तुरंत ही रुक जाएगी। ये जो ब्लिंक हो रहा है बीटी वाला, ठीक है, अभी इसको पेयर होने देंगे। यहाँ पे ये रुक चुकी है। ठीक है, अब हम कोई भी एक एनसीएस का कोई भी सॉन्ग प्ले कर लेंगे। ठीक है, अभी आपको बजा करके दिखा देते हैं। हम क्या है कि पहले फॉल्ट को पूरा समझाते हैं। देखो इसके अंदर ऐड भी आ रहा है तो उसका भी साउंड नहीं आ रहा, आवाज बिल्कुल फुल है। ठीक है, यहाँ पे देख लो आवाज फुल है। अब मैं इसको रख देता हूँ एक मिनट, ये देखो। ठीक है, अब सबसे पहले हमें बैक साइड से खोलना है इसको। ये हम आ जाते हैं यहाँ पे, हमने इसको कर लिया यहाँ पे बंद। इसको खोलते हैं बैक साइड से। अब समझेंगे फॉल्ट क्या है। सिस्टम मुझे लग रहा है एक दो बार ही खुला हुआ है, ज्यादा खुला हुआ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सील भी लगी हुई है पेज पे। ठीक है, अभी आप समझेंगे फॉल्ट कैसे इसके अंदर है। वीडियो को पूरा देखना काफी इंपॉर्टेंट है, जो नए टेक्नीशियन है उनके लिए भी और जो पुराने टेक्नीशियन है उनके लिए भी, क्योंकि फॉल्ट जब क्लियर नहीं होता ना सही तरीके से, ज्यादातर हमारे पास के जवाब है, ज्यादातर वैसे दुकानदार ही लाते हैं भैया, बाकी कस्टमर भी आते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमारा बोर्ड है। अब बोर्ड में यहाँ पे कुछ वोल्टेजेस होती हैं, जब तक वो वोल्टेज पूरी नहीं होगी जब तक हमारा साउंड नहीं आएगा। अगर वोल्टेज भी पूरी है तो तब हमारा कुछ मतलब हमें भी सोचने वाली बात आ जाती है कि करना क्या है। अब ये हमारा मल्टीमीटर है। ठीक है, अब यहाँ पे इस सर्किट को हम थोड़ा सा पहले कर लेते हैं सीधा। ये देखो, ठीक है, हमने सर्किट को सीधा कर लिया। अब आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट नजर आ रहे होंगे, देखो मैं आपको अब दिखा देता हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखेंगे ये जो कुछ पॉइंट्स हैं, ये देखो यहाँ पे हमने थोड़ी सी लाइट फिल की है जो कि आपको दिखे। यहाँ पे देखो पहले वाले पे लिखा है माइनस के 9 वोल्ट, दूसरे पे लिखा है प्लस के 9 वोल्ट। ये देखो ठीक से देखो, ठीक है, और तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है ग्राउंड।
जब तक ये वोल्टेज हमारे क्लियर नहीं होंगे, जब तक इसके अंदर बेस टेबल वगैरह ये साउंड सिस्टम ऑन नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे 2 फिल्टर कैपेसिटर है, इस पे हाई वोल्टेज मिलती है, ये वोल्टेज भी हमें चेक करनी है। तो चलिए अब हम ये चीज चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हम बोर्ड को करेंगे उल्टी साइड से। तो बोर्ड को उल्टी साइड से करने के बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे मल्टीमीटर है, ठीक है, दोनों कैपेसिटर पे पहले वोल्टेज कंफर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी लाइट फिल कर लेते हैं जिससे कि आपको अच्छे से चमके। और भी यहाँ पे देखो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दोनों चीज देखनी है। सबसे पहले कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक करते हैं। पहले इसे ऑन कर लेते हैं, शायद ये ऑफ हो गया, ऑन कर लिया, ठीक है। ऑन करने के बाद सबसे पहले कैपेसिटर पे वोल्टेज देखते हैं कितनी है। 26 वोल्टेज ओके हैं पहले कैपेसिटर पे, दूसरे पे भी 26 वोल्टेज ओके हैं। तो जो हमारे वोल्टेज है बिल्कुल ओके है। अब यहाँ पे शुरू के जो 3 नंबर पिन है ये देखेंगे। पहला वाला हम ग्राउंड कर देंगे, ठीक है। पहले प्लस के माइनस के 9 वोल्ट है जो कि बिल्कुल सही आ रहे हैं, देख सकते हैं। ये देखिए, दोबारा चेक करा, माइनस के 9 वोल्ट। और दोबारा फिर है अगले हमारे ये प्लस के 9 वोल्ट, ये बिल्कुल ठीक आ रहे हैं। तो यानी कि जो वोल्टेजेस है वो हमारे बिल्कुल पास है, वोल्टेज की दिक्कत नहीं है। तो यहाँ फिर हमें चेक करनी है वायरिंग। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वायरिंग वगैरह बिल्कुल ओके है, कनेक्टर भी नहीं हट रहा, कनेक्टर बिल्कुल लगा हुआ है प्रॉपर, ठीक है। ये देख लो, ठीक है। अब इस सेट को हम यहाँ से कर देंगे बंद। तो इस सेट को अब दोस्तों हम यहाँ से इसके पेच वेच लगा देंगे कंप्लीट, ठीक है। तो हमें यहाँ से इसमें फॉल्ट नहीं है। अब हमें साफ पता लग गया कि यहाँ से जो हमारा सेट है ना वो बिल्कुल ओके है। तो फाइनली इसको अभी यहाँ से पहले पैक कर। दोस्तों हमने सारे पेच लगा दिए हैं, क्योंकि रीजन क्या होता है, जब हमारे सारे वोल्टेजेस ओके होते हैं ना तो साउंड सिस्टम की जो लाइन है वो बिल्कुल ओके होती है। तो हमें साउंड सिस्टम की लाइन चेक करने की जरूरत नहीं है। अब आ जाते हैं इसकी हमारी जो साइड सेक्शन है। साइड सेक्शन क्या, ये वाला, ठीक है। इसे हम थोड़ा सा इस तरह से कर लेंगे, ठीक है। अब हम इसको यहाँ से खोल लेंगे, ठीक है। इसे खोलने के आपको अभी दिखाते हैं। फॉल्ट इसके यहाँ पे जरूर हो सकता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, हमारी सिंगल चैनल डबल चैनल की 2 आईसी लगी होती हैं, 3 आईसी लगी होती हैं, ठीक है। 4558D, ठीक है, जो कि हमारे प्री एम्प आईसी है, वो चेक करने पड़ते हैं। ये हमारा एक प्री एम्प है, मिड बेस ट्रेबल बोर्ड। तो ये हमने यहाँ से ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे ये जो 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर ये जो आईसी है ना, इस पे मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखो यहाँ पे है इसकी पिन नंबर 1, देखो यहाँ पे डॉट लिखा हुआ है, पिन नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इस तरह से। तो यहाँ पे इसकी पिन नंबर 4 और पिन नंबर 8 पे जो वोल्टेज मिलती है वो प्लस माइनस वोल्टेज मिलती है, वो हमें चेक करनी है। तो अब हमें यहाँ से करना क्या है, मल्टीमीटर ले लेना है, देखो, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा इधर कर लेते हैं। अब देखो आपको सही तरीके से दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे वोल्टेज कहाँ पे आई हुई है हमारी, ये 2 जो आप देख पा रहे हैं ये प्लस और माइनस वोल्टेज है, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देखिए D9 वोल्ट, ठीक है। यहाँ पे ये प्लस वोल्टेज है, यहाँ पे D-9V, यहाँ पे हमारी माइनस वोल्टेज है, ठीक है। यहाँ पे माइनस वोल्टेज, यहाँ पे प्लस वोल्टेज। तो हमें सबसे पहले एक बार यहीं पे वोल्टेज चेक कर लेनी है। तो सबसे पहले तो ग्राउंड कर लेंगे, एक प्रोब ग्राउंड कर ली और पहले प्लस वोल्टेज चेक करते हैं 9। तो देख सकते हैं मीटर में 9 वोल्टेज बिल्कुल ओके आ रहे हैं। यहाँ पे हम कहाँ पे चेक कर रहे हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। मतलब वही है, आप देख लो ये। अब देखो यहाँ पे, अब देखो, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हम कहाँ पे चेक कर रहे हैं, ग्राउंड पे और उस पे 9 वोल्टेज ओके हैं। फिर करते हैं माइनस के सॉरी, यहाँ पे माइनस के 9 वोल्टेज भी ओके हैं और प्लस के 9 वोल्टेज भी ओके हैं। ये कौन कौन से वाले पे मैंने आपको बता दिया यहाँ पर भी, ठीक है। यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हैं इन पॉइंटों पे, ठीक है। ये जो मोटे वाले वायर, यानी कि जो हमारे 9 वोल्ट और प्लस वोल्टेज मतलब यहाँ से 9 वोल्टेज आते हैं वो बिल्कुल ठीक है। इसके बाद में जो आप आईसी देखेंगे, यहाँ पे एक प्रोब को करेंगे ग्राउंड पहले। तो यहाँ पे जो हमारा ग्राउंड पॉइंट है वो यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे में जो गया हुआ है ना, ये यहाँ पे आया हुआ है इस पॉइंट पे, ये दिखाइए इस पॉइंट पे। तो यहाँ पे हमारा ये प्लस मतलब ग्राउंड पॉइंट आया हुआ है। अब यहाँ पे पिन नंबर 4 पे वोल्टेज चेक करते हैं, जो कि हमारी
सप्लाई वोल्ट है जो कि माइनस वोल्टेज है, वहां पे दिखाइए मीटर पे माइनस के 9 वोल्ट बिल्कुल ओके आ रहे हैं, दिखाइए सब आईसी पे दिखाइए, ये देखिए पिन नंबर 4 पे, ठीक है 4558 की। फिर उसके बाद में दोस्तों जो पिन नंबर इसकी 8 नंबर है 1 2 3 4, पिन नंबर 4 पे होगी हमारी माइनस के 9 वोल्टेज, और जो 5 6 7 8 नंबर पिन है उस पर आएगी हमारी प्लस के 9 वोल्टेज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे माइनस के 1 वोल्टेज दिखा रहा है जबकि प्लस के 9 वोल्ट होनी चाहिए थी। अब इसके बाद ही सेम आईसी यहाँ पे इस पे भी हमारी 1 वोल्टेज दिखा रहा है पिन नंबर 9 पे, ठीक है। यहाँ पे क्या होनी चाहिए थी 9 वोल्टेज प्लस के, और यहाँ पे माइनस के होने चाहिए, देखते हैं, देखिए माइनस के यहाँ पे फिर परफेक्ट है, और यहाँ पे पिन नंबर 4 पे इस पे भी देखते हैं तो यहाँ भी 9 वोल्टेज परफेक्ट है, लेकिन जो प्लस वोल्टेज है वो एक्यूरेट नहीं आ रहे जबकि यहाँ पे ट्रैक पे आ रहे हैं। तो अब हमें करना क्या है, या तो इसके ट्रैक को चेक करना है, ट्रैक नहीं चेक करके तो आपको कोई सी भी एक आईसी की पिन नंबर 8 से जंपर लेकर के, और जो यहाँ पे प्लस वोल्टेज आ रही है ये वाली, इस पे आपको जंपर कर देना है। तो चलिए हम वही जंपर अब करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम पहले सेट को एक बार जो है ना ऑफ करेंगे, क्योंकि अगर ये ऑन पे कर दिया तो खराब हो जाएगी आईसी, ठीक है। तो हमने बंद कर दिया सेट को, और यहाँ से एक वायर लेंगे, पिन नंबर 8 पे लगाएंगे इसकी। पहले यहाँ पे सोल्डर कर लेते हैं, कैमरा मैन उधर से दिखाओ थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ से आयरन हट जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमने वायर ले लिया ये, ठीक है, और ये प्लस वाले पॉइंट पे लगाएंगे जहां पे ये प्लस वाला वायर आया हुआ है, देख सकते हैं ये। तो प्लस वाला वायर किन से 1 2 3 4 नंबर पिन पे, तो यहाँ से 1 2 3 4, तो ये हमारा 4 नंबर पे आया हुआ है, तो ये 4 नंबर पे है, इसको यहाँ पे सोल्डर कर देंगे, ठीक है। पिन नंबर 4 पे हमारा ये सोल्डर हो चुका है। तो एक बार फिर से सेट को ऑन करते हैं, सेट को ऑन किया, स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे, यहाँ पे फ्रंट साइड पे आइए, USB FM, ये देखिए तो यहाँ पे आपने देखा जो FM का साउंड है वो प्रॉपर आ चुका है, ये देखो। अभी एक बार वोल्टेज भी दिखाते हैं, कैमरा मैन एक बार कैमरा पकड़ो और वोल्टेज भी दिखाते हैं अपने दर्शकों को। ये प्रॉब्लम किस वजह से आई होगी, या तो एम्पलीफायर ये सही गिर गया होगा। अब यहाँ पे जो ग्राउंड था, ठीक है, अब यहाँ पे प्लस वोल्टेज और आईसी पे भी चेक कर लेते हैं पिन नंबर 8 पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्लस के 9 वोल्टेज एकदम एक्टिवेट है, और यहाँ पे भी आप देख लेंगे प्लस 9 वोल्टेज एक्टिवेट है, और यहाँ पे तो ऑलरेडी जंपर लगा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस 9 वोल्टेज ओके है। तो यही वजह से हमारे दोस्तों वोल्टेजेस नहीं आ रहे थे इसके अंदर, ठीक है। ये इतनी छोटी सी प्रॉब्लम की वजह से इसका कहीं ना कहीं ट्रैक मिसिंग हुआ होगा, गल गया होगा या खराब हो गया होगा इंटरनली, तो हमारा ये प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है, ठीक है। अब मैं इसके यहाँ पे पेच लगा देता हूँ, 2 पेच, ठीक है। आपको सॉन्ग भी प्ले करके दिखा देता हूँ, क्योंकि सॉन्ग में कोई दिक्कत नहीं आएगी, जैसे पहले था वही का वही मजा आएगा पहले जैसे ही, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक बार इसको उठा देता हूँ, ठीक है। ये हमने यहाँ पे उठा दिया है, आप देख सकते हैं। ब्लूटूथ पे कर लेंगे, ठीक है। ब्लूटूथ पे जैसे हमने किया इसके अंदर से वो साउंड भी आया, कनेक्ट होने वाला जो साउंड आता है, और इसको अब साउंड पे भी चेक कर लेंगे एक बार। ये देखो, तो हमारा साउंड सिस्टम आपने देखा बिल्कुल ओके हो चुका है। एक छोटा सा जंपर करना था, उस वजह से इतनी बड़ी प्रॉब्लम आई थी, एक वोल्टेज नहीं बननी थी। लेकिन ये चीज कैसे करनी है, कहाँ करनी है, ये सारी चीजें हम अपनी क्लास में सिखाते हैं। ये चीजें क्लास जल्दी से अभी आपको प्रोवाइड कराएंगे, थोड़ा टाइम लग रहा है बनने में। हम आपको पूरा डेटा, मतलब जो आपके पास होम थिएटर आएगा करीब करीब 100 में से 90% होम थिएटर जितने भी आएंगे ठीक होके जाएंगे, क्योंकि 100% हम भी नहीं कह रहे, क्योंकि कभी कभार हमारे सामने भी ऐसा फॉल्ट फट जाता है जो हम नहीं कर पाते हैं। ये भाई हम कोई भी बंदा हो 100% नहीं कर सकता, ठीक है। पर ये कह रहे हैं कि जो होम थिएटर हमने पहले कर दिए हो
इस तरह के हम होम थिएटर सारे कर सकते हैं, क्योंकि नए नए मॉडल आ रहे हैं, उनके अभी तक सर्किट नहीं बने हैं, सर्किट समझने में टाइम लगता है। सीधा आके कोई कहे कि घंटे 2 घंटे में ठीक होता तो नहीं होता। जो होम थिएटर नहीं होता भाई 1-2 दिन छोड़ो, उसको भी हम कर देंगे, 100% भी कर देंगे। पर ये है कि एकदम से हर चीज को समझना थोड़ा सा पॉसिबल हो जाता है। तो वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना, जो चैनल पे नया सब्सक्राइब करना। थैंक यू।